अभी ये वाले टायर को बाय बाय करते हैं। चल बाय बाय, मिलते हैं अभी। और बहुत अच्छा लगा आपसे भी मिलके। और टायर, और हाँ एक बात बोलना चाहूँगा, आप आओ, डिस्काउंट वगैरह सब मिलेगा। मैं बाहर लेता ना तो वो वाला टायर था मेरा सुकून का, जो पूरा देखो पूरा घस गया, देखो पूरा पूरा ख़त्म ही हो गया है। इसलिए बोला एजेंट है जो वाला, उनसे मिला था। तो मेरी सुकून रेडी होने जा रही है अभी। जैसे कि देखो टायर लगने जा रहा है इसका, नया वाला टायर आज। सो हाय हेलो नमस्ते, केम छो कसर का एंड नमस्कार, फिर से एक नए ब्लॉग में आपका सभी का स्वागत है। और आज आया हूँ मैं टायर के शोरूम में, क्योंकि मेरे सुकून का टायर पूरा ख़त्म हो गया था। इसकी बाइक है नहीं, इसका नाम है सुकून। और अभी टायर बदलने का है, वो वाला टायर है। चलो दिखाता आपको, बने रहो ब्लॉग में। सो ये वाले शॉप में लगा रहा मैं टायर। ये पड़ता है HP टाउन में, जो पहाड़ी से एक किलोमीटर के कुछ तो है। ये MRF का लगाऊंगा मेरे सुकून में। चलो देखो ब्लॉग, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना, और सब्सक्राइब तो करना ही करना। वो वाले भैया है, जाने पहचाने हैं, इसलिए कम में मिला। आप भी आओ, कम में मिला। टायर था मेरा सुकून का, जो पूरा देखो पूरा घस गया, देखो पूरा पूरा ख़त्म ही हो गया है। इसलिए बोला कि अभी डालना चाहिए टायर, इसलिए अभी ये वाला टायर डालने जा रहा। ये वाला टायर है, MRF का है, देखो अच्छी क्वालिटी है। तो चलो बने रहो ब्लॉग में, अभी आगे दिखाता। ऐसा शोरूम है, और जो काम करने वाला है लड़का, वो काम में बिजी है, इसलिए मेरा टायर वो शोरूम के मालिक ही कर रहे हैं। तो चलो दिखाता आपको, ऐसा कुछ काम होता है यार। ये है शोरूम के मालिक, चलो इनसे भी मिला था। तो चलो अभी मैं शोरूम के जो एजेंट है जो मालिक, उनसे मिला था। तो ऐसा कुछ काम होता है यार, पूरा प्रॉपर काम है, कोई दिक्कत नहीं आती, कुछ नहीं आता, आराम से काम करते हैं। तो चलो बने रहो ब्लॉग में, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना, और सब्सक्राइब तो भूलना ही नहीं करना। देखो ऐसे सही से काम होता है, पूरा दिखाऊंगा मैं आज, पूरा दिखाऊंगा आपको, क्योंकि मेरा सुकून का टायर है। और यही है शोरूम के मालिक। ये टायर खुलना चालू है, ये नए को फिट करेंगे। और मिला था आपको कुछ भी मिला था, और डिस्काउंट में मेरा नाम बताऊंगे तो डिस्काउंट भी मिल जाएगा आपको। चलो 5 मिनट का काम है, सिर्फ 5 मिनट। 5 मिनट में होता है, पर मेहनत बहुत होती है। ये तो हो गया। डॉन जो इस शोरूम में काम करता है, अच्छा काम करता है। तो चलो मिलते हैं ब्लॉग में, बने रहो। मेरी सुकून रेडी होने जा रही है अभी। जैसे कि देखो टायर लगने जा रहा है इसका, नया वाला टायर। आज मेरी बाइक भी खुश होंगी। और ये तो हीरो ही है। एक ब्लॉग डाला है मैंने होली का, वो देखना, इसका डांस देखना, बहुत अच्छा डांस है इसका, नागिन डांस। अभी लगाने जा रहा है टायर। चलो मिलते हैं ब्लॉग में, बने रहो। जैसे कि हमारे पास हमारा बिल भी आ गया है चक्के का। मैं बाहर लेता तो मुझे 3 या 3,500 में पड़ता है वाला टायर, बट यार देखो सिर्फ 2400 में पड़ा। अच्छी है शॉप भी, अच्छी है, काम करने वाले भी अच्छे हैं। काम करने वाले नहीं रहे तो मालिक ही काम करता है। मेरी गाड़ी का तो आधा काम उन्होंने कर लिया। अच्छे हैं सब लोग, अच्छे यार। तो चलो बिल के साथ मिलते हैं। काम हो गया, टायर लग गया, अभी मिलना बाकी है।
वो सर से भी मिलेंगे अभी, जो शॉप के मालिक है। और हो गया मेरा गाड़ी का काम, सॉरी सुकून का काम। ये देखो टायर लग गया पूरा, अच्छा दिख रहा, सुकून भी खुश हो गए होंगी। और हाँ, एक बात बोलना चाहूँगा, ये मेरी इंस्टा आईडी है ये वाली, तो फॉलो करो यार। चलो मिलते हैं ब्लॉग में। अभी ये वाले टायर को बाय बाय करते हैं। चल बाय बाय, मिलते हैं अभी। ख़त्म हो गया तू, मेरे भाई ने लगा के दिया टायर। तो चलो अभी उमेश भाव के मिलते हैं, चलो। और हाँ, ब्लॉग देखना, क्योंकि हर ब्लॉग में डालता हूँ यार, ज़्यादा व्यूज़ आते नहीं, तो यार देखो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। और चलो मिलते हैं अभी, तो बात करते हो निकलते हैं शोरूम है। और ये है मालक जो ब्रदर है। चलो उमेश भाव मिलते हैं अभी, ठीक है। और बहुत अच्छा लगा आपसे भी मिलके और टायर। और हाँ, एक बात बोलना चाहूँगा, आप आओ, डिस्काउंट वगैरह सब मिलेगा। मैं बाहर लेता ना तो 3-3.5 हज़ार में मुझे वो टायर पर यहाँ मुझे इतने 240 250 कुछ तो पड़ा, समथिंग बिल भी दिखा है आपको। तो चलो मिलते हैं। हाँ, और हाँ, सर्विस फ्री है, तो टेंशन मत लो, आओ बिंदास और लो टायर। और चलो मिलते हैं, बाय। तो एक भाई मिले, उनका भी नाम सूरज है। चलो मिलते हैं भाई से भी। ये है सूरज भाई, आपका भी नाम सूरज है? हाँ, ये हमारे सूरज भाई। तो चलो मिलते हैं, चलो बाय। तो चलो सूरज भाई से भी मिल चुके हैं अपन, अभी जाएंगे यहाँ से अपने घर पहाड़ी में। तो चलो मिलते हैं। और हाँ, ब्लॉग को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। और ऐसा कुछ काम चालू है, चलो भाई। गाड़ी को टायर बदल के आ गया, तो ये वाला मेरा घर है। और ये मेरी बाइक, ये बाइक का टायर मैंने बदल दिया, अच्छा लग रहा टायर भी। अभी फ़िलहाल मैं घर में आ गया, अभी खाना वाना खाता। और हाँ, ब्लॉग को यही अभी ख़त्म कर देता हूँ, और अगला ब्लॉग आएगा तब मैं बताऊँगा। और हाँ, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। और कैब कैसी लग रही? नहीं लिया आज ही, अच्छी लग रही ना? तो चलो ब्लॉग देखो और एंजॉय करो, बाय बाय।